बस कुछ कदमों की दूरी पर रेलवे स्टेशन के बिल्कुल पास हम आपके लिए लाए हैं आज रेडी टू मूव अपार्टमेंट, जहां पे आपको मिलेगा 1 and 2 BHK अपार्टमेंट्स। हेलो एवरीवन, वेलकम टू घरैसा.com। दिस इज प्रियांशु। टुडे आई एम प्रेजेंटिंग द पिनेकल रेडी टू मूव फ्लैट। तो फ्रेंड्स, अभी हम आपको शो करने वाले हैं 1 BHK अपार्टमेंट, जिसका कारपेट एरिया होगा 400 प्लस स्क्वायर फीट। सो फ्रेंड्स, अगर आप ये प्रोजेक्ट को विजिट करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पे कॉल और मैसेज करें और अपना साइड विजिट अभी बुक करें। सो फ्रेंड्स, अभी हम लेके चल रहे किचन एरिया में। किचन आप देख पा रहे हैं, मॉड्यूलर किचन रहेगा। जैसा आप देख रहे हैं ये वीडियो में, सेम एज इट इज हम प्रोवाइड करने वाले हैं आपको। सो फ्रेंड्स, ये रहेगा मास्टर बेडरूम। मास्टर बेडरूम भी साइज अगर आप देखेंगे तो 100 स्क्वायर फीट का अप्रॉक्स मास्टर बेडरूम रहेगा, जिसमें अटैच बाथरूम है। बाथरूम में आपको जैगुआर के फिटिंग्स वगैरह मिलेंगे। सो जल्द से जल्द ये प्रोजेक्ट को विजिट करें और अपना साइट विजिट कंफर्म करें।